तुम्हारे फ़ोन पे तुम्हारी फ्रेंड की कॉल आई, तो तुमने कॉल उठाया और उसने बोला चलो ये काम करते हैं। तो अब वो काम करने से पहले तुम्हारे माइंड में, तुम्हारी बॉडी में, तुम्हारे दिल में एक ख़्याल आएगा कि वो काम गलत है कि सही है। वो तुमको डिसाइड करना है, क्या करना है क्या नहीं करना है। लेकिन जो चीज़ गलत होती है वो चीज़ अंदर से आवाज़ आती है कि ये गलत है। हाँ, और जो चीज़ सही होती है वो चीज़ अंदर से आवाज़ आती है ये सही है। एग्ज़ाम्पल में, आप किसी भी मंदिर पे जाते हो दर्शन करने के लिए, तुम अंदर से आवाज़ आती है कि सही है, मैं पूजा करूँगा तो इसका कुछ फ़ायदा है और ये गलत नहीं है। ऐसे ही आपके अंदर से आवाज़ आती है, कोई गलत काम करते हो तो